डॉग्स कॉइन में हमारे पास काफ़ी टाइम बाद मूव आया है, तो डॉग्स कॉइन को अभी हम डिटेल में देखेंगे कि डॉग्स कॉइन का नेक्स्ट मूव क्या है और डॉग्स कॉइन का फ्यूचर क्या है। सारी चीज़ें डिटेल में देखेंगे। डॉग्स कॉइन की डिटेल में जाने से पहले चैनल पे नए तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लेना है। डॉग्स कॉइन इस टाइम हमारे पास बिटगेट की सर्चेज में चौथे नंबर पर आ रहा है और एक अच्छा खासा जो है डॉग्स कॉइन में मूव देखने को मिला है। 14% जो है डॉग्स कॉइन में मूव देखने को मिला है। डॉग्स कॉइन की इस टाइम मार्केट में क्या प्राइस चल रही है, 0.30 1500 के लगभग जो है डॉग्स कॉइन की मार्केट में प्राइस चल रही है। और डॉग्स कॉइन आने वाले टाइम में एक अच्छा खासा जो बुलिश मूवमेंट में जा सकता है और इजीली हमारे पास 0.306 थाउजेंड तक जाने की कैपेसिटी अपने अंदर रखता है। अभी डॉग्स कॉइन के चार्ट को मैंने 1 वीक के टाइम फ्रेम में ओपन किया है। तो डॉग्स कॉइन हमारे पास जैसे ही लिस्ट हुआ और उसके बाद हमें इसमें एक डाउन मूवमेंट देखने को मिला। हमारे पास ये 8वें महीने में लिस्ट होता है, फिर थोड़ा सा डाउन मूवमेंट, फिर दिसंबर में थोड़ा सा हाई देता है और उसके बाद हमारे पास मुसलसल क्रैश करके एक सपोर्ट जोन एरिया बनाता है 0.30 1200 की रेंज में। और फिर हमारे पास अभी यहाँ से बूस्टअप लेना डॉग्स कॉइन ने स्टार्ट किया है। अगर हम डॉग्स कॉइन के यहाँ से अबाउट सेक्शन में आ जाएँ तो डॉग्स कॉइन हमारे पास रैंकिंग में 433 नंबर पे है। मार्केट कैप 81 मिलियन है। लिस्ट 2024 में हुआ है। ऑल टाइम हाई 8वें महीने में 0.0016 का गया है। ऑल टाइम लो चौथे महीने में लगाया। टाउन की अपनी ब्लॉकचेन है। सर्कुलेटिंग सप्लाई जो बिलियन में मौजूद है और सर्कुलेशन रेट जो है 95% है। डॉग्स कॉइन को लेके एक्सपर्ट्स के क्या ओपिनियन है, एक्सपर्ट्स के ओपिनियन को भी लाजमी देख लेना है। अगर हम यहाँ से डेटा वाले ऑप्शन में जाएँ 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम में देखें तो डॉग्स कॉइन लार्ज अमाउंट में सेल हो रहा है। 1 डे के टाइम फ्रेम में भी हमारे पास एक अच्छा खासा जो है सेलिंग प्रेशर है। मेन ये चीज़ आ जाती है कि डॉग्स कॉइन के प्रॉफिट जो है किन किन एरियाज़ में बुक कर लेने, ये हमारे लिए जानना और समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि किसी भी कॉइन में आप एंट्री तो ले लेते हैं, एंट्री से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है उससे प्रॉफिट बुक करके एग्जिट लेना। तो डॉग्स कॉइन के प्रॉफिट जो है वो हमने कहाँ कहाँ बुक करने हैं, ये हमारे लिए जानना और समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि BTC, इथेरियम, XRP तमाम क्रिप्टो मार्केट ने हमारे पास मूव ऑन किया। तो डॉग्स कॉइन में भी हमें जो है एक अच्छा खासा जो है मूव ऑन देखने को मिला है और आने वाले टाइम में हमें इसमें जो है मज़ीद बूस्टअप देखने को मिल सकता है। अभी डॉग्स कॉइन के प्रॉफिट जो है हमने आने वाले टाइम में कहाँ कहाँ बुक करने हैं, ये हमारे लिए जानना और समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इससे पहले मैं आपको होल्डिंग बताता चलूँ कि डॉग्स कॉइन की आप होल्डिंग अक्टूबर जो है 22 तक अपने माइंड में रख सकते हैं। अक्टूबर 9 को जो है आप इसके नीचे जो है स्टॉप लॉस लगा दें जितना भी ये मूव ऑन कर जाए, ठीक है। बाकी इसके प्रॉफिट आने वाले टाइम में 0.306 थाउजेंड की रेंज में, 9000 की रेंज में। और डॉग्स कॉइन इस बुल रन में अपने प्रीवियस हाई और अपने ऑल टाइम हाई 0.0016 थाउजेंड को भी क्रॉस करने की कैपेसिटी अपने अंदर रखता है, ठीक है। बाकी जो है वो डॉग्स कॉइन जो है उसमें जो लोग भी फ्यूचर ट्रेड कर रहे हैं डॉग्स कॉइन में ट्राई करें कि लेवरेज जो है वो कम रखें, लेवरेज जो है वो डॉग्स कॉइन में ज़्यादा ना रखें। क्योंकि डॉग्स कॉइन में अगर लेवरेज ज़्यादा रखेंगे तो आपकी लिक्विडेशन का खतरा जो है बढ़ जाएगा। इस वजह से इन्हीं सारी सिचुएशन को मद्देनज़र रखते हुए आपने डॉग्स कॉइन में एंट्री लेनी है और डॉग्स कॉइन में जो है वो प्रॉफिट बुक करना है। और जब भी ट्रेड लें लेवरेज जो है वो भी कम रखें, ठीक है। डॉग्स कॉइन की बेशक सपोर्ट जोन है लेकिन इसमें बेशक आप आइसोलेटेड मोड ले लें या अगर ले रहे हैं तो इसका स्टॉप लॉस जो है वो थोड़ा बहुत आप जो है दूर रखें डॉग्स का, ठीक है। जब तक आप डॉग्स का इनका यहाँ से स्टॉप लॉस दूर नहीं रखेंगे तब तक जो है वो आप इजीली इससे प्रॉफिट बुक करके नहीं लेके जा सकते। ये लेवरेज है कम रखें और स्टॉप लॉस भी जो है वो आपका दूर होना चाहिए ताकि जो है जैसे ही डॉग्स का हमारे पास मूव करे तो आप इससे जो है एक अच्छी खासी अमाउंट में प्रॉफिट बुक करके लेके जा सकें। तो डॉग्स कॉइन ने हमारे पास अगर 4 आवर के टाइम फ्रेम में देखें तो 0.3012 से मूव ऑन करना शुरू किया और इस टाइम जो है 1500 के पे पहुंच गया और आने वाले टाइम में हमें इसमें मज़ीद भी बूस्टअप देखने को मिल सकता है। बाकी डॉग्स कॉइन को लेके आपकी अपनी क्या राय है आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है।